मोर भाई खंडाधार केंता लगुच पूरा टेंशन नहीं है। गुरुंडिया टू खंडाधार कहा था ना, एंट्री भले ही लेट होगी लेकिन सबसे ग्रेट होगी। खंडाधार बाहर लल्ले ब्रिज इे पानी जाऊे इे आसुचे मौसम भल लगुचे पूरा ताजा ताजा ठंडा ठंडा पानी। ओहो हाँ लल्ले ब्रिज एखन पार ही बसमु एखन टिके टिके लगे आराम से जाऊँ रंगी रंगी हड़बड़ावार नी ना। इे आगे धूम पान आउला ब्रिजटा भी नहीं बनता तो लुहणी पड़ा बाटू केन्द्रिक पड़ूला बहुत टाइम भी वेस्ट होता। आखन यहाँ रास्ता बनीगला ब्रिजटा बनीगला एखन सुविधा हो जाए आराम से आधा घंटा जगह ने 15 मिनट लगुचे कि बाटे आव। धन्यवाद थैंक यू। राउरकेला 64 किलोमीटर, खंडाधार 16 किलोमीटर, पहाड़ पोसी। अच्छा अच्छा तो यहाँ एनएसटा पूरा नहीं क्या लल्ले बस स्टैंड। ओहो क्या आवा आवा केते बकरी सुंदर सुंदर बकरी यहाँ आमर रहा क्या लल्ले है पावर हाउस लल्ले पावर हाउस इटा देखुच के बढ़िया है सुंदर भाव में सरकार बनई पूरा है। सिक्योरिटी गार्ड भी प्रोवाइड कर दरमा भी बसी बसिकिना पाचे टेंशन नहीं ना। रास्ता लेकिन बढ़िया है आसबार लगी पूरा शहे शहे ने बिंदास आगे आगे गले टर्निंग पड़वा है क्रॉस करदमा आराम से लोकल एरिया। खंडाधार जलप्रपात तो 15 किलोमीटर 15 यू टर्न नवा। तो खंडाधार एरिया एंट्री करदेलु फिलहाल मस्त रास्ता है पूरा आ धान गुड़ा देखुच के पाची बसलान आउ 15 दिन हफ्ते गले पूरा गाड़ी बसवे धान भी इे क्या तो देखुच बादलिया पाग मस्त खरा भी नीचे आवार मस्त ठंडा ठंडा आम जाऊँ आउ जीमा माने जीमा। बटर चालू चालू के देखिए देखा हुए से तो मन रहे ना किसी लोग रे बाबा धान बही बसले न पूरा कृषक चाषी माने गुड़ा धान गिरा होचे नहीं के पूरा गुड़ा धान पूरा अवेलेबल हो गला न बनाबार बाकी अच्छे और खाबार घर ढुके खाबार बाकी अच्छे पिसा पुसी पछर कथा है। देखुच कि नहीं बहु आगे पूरा मजा रोड कवर करना जाऊे धान बुचका बोहीकिना बाहर बोही नहीं पार्बार क्या करवा बुढ़ा लोग हो गला न चलो आम आगे दी बढ़ते जाऊँ क्या कर कुर्टा पहुँची गला कुर्टा पंचायत ऑफिस।
ड्रैगन आज पूरा खंडाधार से तुमको विजिट करावा टे ऑफरोड पड़गला ऑफरोड ने मजा भी लगती लेकिन इटा नॉर्मल ऑफरोड है किसी कथा नहीं चल दमा हारा फिरा मस्त बनिकिना अच्छे चाष एक नंबर है आई घर ने आब हेले दारू फारू मिलवा पीते जीव आराम से हेने होली लगबो बाना धरी देवा पूरा बहुत सुंदर है रास्ताटा आई रास्ता ब्रिज टा भी नहीं बनी है टाइम एथर बनीगला किशोर ससुर घर पूरा पहुँची जीवा टे केन बाटे केन दिघर अच्छे पूरा देखे देवी दिने बेले आब हेले खंडाधार पछे पुछा गल बेले गाड़ी काम देवा तमके मान के ना किशोर ससुर घर देखी तो थी पूरा हरियाला नजारा हो क्या मस्त दिशुचे हो पूरा आई लव यू नेचर बाटा जाइए किशोर मनोर ससुर घर बरा थी बोले जगह नहीं थी क्या कह हो दादार रहला 10 किलोमीटर महल लता रहला 5-10 किलोमीटर ध्यान तो करी नहीं हो बाबूटा तोरा ने काना बही जाने तोरा दी परे फिलहाल टिकेट फिकेट कटालु 40 टका 3 जनकर काटलु जेहेतु गाड़ी भी सांगे जाऊे तो यहाँ स्वागत करूँ तो खंडाधार जलप्रपात एंट्री जा हो पहुँची गला फाइनाली किसी कथा नहीं डीएसएलआर फेसएलआर बरंग नहीं ना चलवा इधर दुख नहीं ना लेकिन
ब्लॉगटा बनूछे जे बड़ कथा बहुत खुशी लगुचे क्या तो करमा दुख कथा हेले भी बहुत खुशी कथा है गाड़ी रखा स्थान दयाक नियम पालन करंतु किंतु आमे पालन करूँ ना किंतु आमे बालुंगा टोका आगरे खड़ा करमा आ किसी कथा नहीं एंट्री कटिंग है चलो चलो केंदी रखना देखी बार तो इने टिकट बोधे काना लिखा है देखी दूंगा हमें तब ना है ना पड़ी पूरा नहीं दिए जगह केंदा है व्यू केंदा है वाह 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 एक नंबर इन्हें माइक इस्तेमाल नहीं हुए ओ ओ हाँ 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 ना अरे फोकस केंदा नहीं हमारे यार हाँ बस जगह व्यू देखी रिकॉर्डिंग चालू है तो फीस किन रोचे तो यहाँ खंडाधार पूरा नजारा देखी पार पूरा चारिआडे भ्यूटा एक नंबर बनी मौसी आमर हेने गस्तले बईछन पूरा डस्टबिन सब सुविधा अच्छे या हो हेन्ता हेबार कथा पार्क पार्क फेल खाई हाँ इे जीवा तो इे काण काण अच्छे बनभोजी स्थान बोल से इे हाँ सियाड़े कथा ना छुआ ही जमा टिके धरले कहीं अच्छे ना ढुकी जमा टिके टिके हेले खेली लगा फिलिंग सा अलग सा छुआ तो ये चिल्ड्रन पार्क रो फोटो दे फिर ओ भाई साहब केंद्रीय बोली गिरा हाँ जा जा नहीं धरिया हाँ जी हाथी ये सर खाएगा हैं अजीब है यार ये अजीब देख रहा हूँ भाई वो क्या चीज है हाथी है चलो आगे निकलते हैं भाई साहब ये देख लो भाई हाथी हाथी का पूछ इधर से निकल क्या रुमाल रुमाल लेने धर गया हाँ मुई सब डिकी ना रहीगला डिकी ना रहीगला तो खंडाधार मस्त लगुचे बनभोजी क्या बोल चली बोल हाँ कहर कथा क्या हसर कथा एटा जल छतर काजे हो आरो खतरा खतरा कहाँ अगर आई ना ब्यूटी पार्लर बढ़िया क्या ना भाई ना अच्छा भाई लगी टे फोटो फोटोटे घिची दूँ शांति ही मोर भाई खंडाधार केंता लगुच पूरा कमेंट ने पूरा निश्चय जनाओ मके तो बढ़िया बहुत बढ़िया लगला पूरा एक नंबर देखो चिल्ड्रन ना चिल पार्क उल्टिया दिशे रे बेटा काण हाले पड़ो है देखी पड़ो चिल हाँ जेनटा भी आम हेतकी नॉलेज ना ना और पछाड़े देखो पैन पिया टाकीटा जेहेतु खंडाधार पैन ही पी पड़वा आगड़ी बढ़ू क्या क्या अच्छे माने सब देख क्या घिचवार लगे फोटो फोटा नहीं क्या बोल झुंड ना घिचवा था क्या कहबार ले चाहूँ क्या भल तो लगुच भोक भोक लगुच कले कले कहले नहीं सु है ना नहीं किसी नहीं लगे माकड़ फाकड़ भी किसी नहीं ना
ट्रेन आसी कोरोना नहीं आम नजर के नहीं दी तो आमर काम आम करवा निकली जीमा पूरा पूरा ऑल द बेस्ट थैंक यू फॉलो मी आहरी बहुत बहुत जगह अच्छे देखार लगी कहाँ जे बोले आंगठी छाप लगी जाइए छाप के नहीं उठाले नया दाड़े हेड़े पलि जावा हेन्ता न पेंट खोलिक एकदम टे गाधी भी नहीं सकालू पूरा बाहरी छूँ आते पानी भी खोलो खोलो पड़ू नलिया तले बलिया झरी आम लिपन भाई धीरे दी करा चलो आम हे जाकर तल जाए पलि जाऊँ आम भी खोलो खोलो करदमा तो हाँ पूरा तो आम आसी थरे फास्ट टाइम आसला बेले ये जगह ने पूरा बढ़िया देखी पार्थो इटा इटा माना भोजी भोजी करवार लगी जगह है कण कहूँ तुमको बड़ भोजी स्थान पर एक नंबर बनी आगे छीनी पूरा एक नंबर शानदार आम यही जगह ने करूँ इटा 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 पूरा पूरा फेवरेट थिला और जेन पिला टुकेल थी हाँ पूरा साग माने पागल हो हाँ बढ़िया लगला अभी देख ले कहीं भी नहीं ना लेखे लगुचे देखूँ तो आगे टी बढ़ी जाऊँ भी कहाँ जे बोले सवाल है इतार हईतार लगी तो बाहरी पड़ी छूँ तुमके केंदी नबार कथा तुमके केंदी जाऊ नौ छूँ किसी टेंशन भी नहीं नियो पूरा देखिकिना जीवा तो देखुचे पूरा पछाड़े के भ्यू दिशे पूरा एक नंबर ताजा पूरा गजब वाला व्यू तो ठीक